रेलवे के एग्जाम में पूछा गया एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, ध्यान से समझिए आप लोग। यहाँ पे दिया गया पहली 85 पूर्ण संख्याओं का औसत क्या होगा। तो पूर्ण संख्या आप जानते हैं कि प्राकृतिक संख्याओं के समूह में ये जीरो को शामिल कर दिया जाए तो पूर्ण संख्या बन जाती है। उसी प्रकार से यहाँ पे 0 1 2 3 4 5 और यहाँ पे 50वीं पूर्ण संख्या क्या होगी, 84 होगी। और यहाँ पे एक एक का क्या है, गैप है। अगर दी गई सभी संख्याओं के बीच अंतर समान है तो एवरेज बराबर क्या होता है, फर्स्ट प्लस लास्ट डिवाइड बाई 2, 0 प्लस 84 बटे 2। तो 84 का आधा यहाँ पे करोगे तो 42 होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए 42 होगा। तो इस टाइप की शॉर्ट वीडियो को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल सिलेक्शन मंत्रा इंस्टीट्यूट को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। थैंक यू सो मच।